ये देखो आज अलर्ट आ गया, टेक अ ब्रेक। गाड़ी को लग रहा है कोहरे की वजह से हम धीरे धीरे चल रहे हैं, तो गाड़ी को लग रहा है कि कुछ दिक्कत है। और उसने ये देखो क्या कमाल किया है। आज तो बीप साउंड भी आ रही है ना। हाँ आज ऐसे आ रहा है, पर अभी भी कोई वाइब्रेशन नहीं है, स्टीयरिंग वगैरह में कोई वाइब्रेशन वगैरह कुछ नहीं है। जो भी हो रहा है यही हो रहा है, बस आवाज़ आ रही है टोई टोई। चलो बस करो।